गाइस, वेलकम है आप सभी लोगों को मेरे चैनल पे। मैं हूं शलता। तो आज मैं फिर आ गई हूं एक और वीडियो लेकर। जी हाँ, मैं जब भी आती हूँ एक अच्छा तड़कता भड़कता वीडियो लेकर ही आती हूँ। तो कुछ कुछ लोगों को वीडियो पसंद आता है, कुछ कुछ लोगों को नहीं आता है। क्या करें यार, जितना हो सकता है वैसे करने की कोशिश करते हैं, जैसे आता है वैसे ही करते हैं। तो अगर नहीं अच्छा लगा तो आप लोग प्लीज़ मुझे कमेंट करिए क्यों नहीं अच्छा लगा। तो मैं कोशिश करूँगी पार्ट 2 में या फिर नेक्स्ट वीडियो में वो सारे आप लोगों की जो भी शिकायत है पूरे करने की। एंड जी हाँ, मैंने आज का थंबनेल एंड टाइटल देकर आप लोग समझ गए होंगे। मैं आज लाई हूँ हिकअप्स चैलेंज पार्ट 2। पहले वाले हिकअप चैलेंज में आप लोगों ने बहुत रिक्वेस्ट किए कि मैं रियल हिकअप्स एंड चैलेंज लाऊं। तो रियल हिकअप्स भी मैं लाई थी, बर्प चैलेंज। अगर आप मेरा पार्ट 1 देखोगे वहाँ पे आप देखोगे मुझे सच में हिकअप्स या हिचकी आई थी। एंड सच में हिचकी वाला चैलेंज मैं अलग से करने वाली थी, पर वहाँ पे क्या हुआ, मुझे बर्प एंड हिचकी दोनों एक साथ आ गई थी। तो मैंने सोचा चलो अच्छी बात है, दोनों एक साथ हो गया तो मैं कोलैब कर देती हूँ वीडियो को, क्योंकि एक ही वीडियो में दो हो रहा है तो कट तो हम कर नहीं सकते। तो इसीलिए मैंने वहाँ पे उसे कोलैब करके कर दिया। तो वहाँ पे बहुत सारे लोगों की कमेंट आए कि आप प्लीज़ अलग से हिकअप्स चैलेंज करो, हिचकी चैलेंज हम लोग अलग से देखना चाहते हैं। तो इसलिए मैं इसका पार्ट 2 लेकर आ गई हूँ। यहाँ पे जो अलग से मैं हिकअप्स चैलेंज करने वाली हूँ। और हिचकी तो आप लोगों को पता है अपने आप नहीं आती है, झट से आ जाती है, झट से आ जाती है तो पता भी नहीं चलता कब आती है, और जब आती है तो रुकती नहीं है। मतलब वो सो बात डायलॉग वैसा हो गया हीरोपंती के कि हीरोपंती क्या करे यार, आ जाती है तो रुकती नहीं है। वैसे तो हिचकी जब आती है तो आ जाती है हीरोइन की तरह, पर रुकती नहीं है। तो इसीलिए पार्ट 2 में मैंने कोशिश की है कुछ स्पाइसी के साथ अगर मैं हिकअप लाऊं तो वो कैसा होगा। तो यहाँ पे मैं पानी का बॉटल भी रखने वाली हूँ अपने साथ, अगर कुछ हो गया तो मैं पानी ज़रूर पीऊँगी। एंड हिकअप देखते हैं, लाने की कोशिश करते हैं। आया तो अच्छा है, नहीं तो नेक्स्ट टाइम क्या करेंगे, स्पाइसी फूड बनाएंगे, अच्छा सा फूड बनाकर देखते हैं कितना होता है नहीं होता है। एंड उससे पहले अगर वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ एक लाइक कर देना, वीडियो को जितना हो सके शेयर करना, एंड जो लोग भी नए हो बेल आइकन के साथ सब्सक्राइब करना, ताकि मेरे आने वाले और भी प्यारी प्यारी वीडियो के नोटिफिकेशन आप लोगों को जल्दी से जल्दी मिलते रहें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का हिकअप्स चैलेंज। तो लेट्स गेट स्टार्टेड। ओके, सो हिकअप्स जैसे देखते हैं पहले अपने आप लाने की, कि अपने आप आता है कि नहीं आता है। डोंट वरी, मैं आइटम भी लाई हूँ ताकि उसे खाने के बाद मुझे हिचकी आए। तो ये राउंड 1 है, मैं कोशिश कर रही हूँ अपने आप लाने की। वैसे जब हिचकी आती है ना, डेट टाइम आप ऐसे करना, फिर हिचकी चली जाएगी। ओके, आई थिंक नहीं आ रही है। तो मैंने ग्रीन चिली रखा है। तो ग्रीन चिली रखा है, देखते हैं इसके साथ हिकअप्स आता है कि नहीं आता है। वैसे मैं मीठा खाना ज़्यादा पसंद करती हूँ, आप समझ सकते हो इस चिली को खाने का क्या मतलब है। चलो एक बाइट तो ले ही सकते हैं। अब पानी भी यहाँ पे रखा हुआ है, पर आपको पता है मिर्ची लगती है ना, तब पानी से भी कुछ नहीं होता है। इसकी खुशबू से भी आ सकती है आपको हिचकी। स्नीजिंग ना आ जाए। बुरी हालत होने वाली है यार।
आ गई, 2-3 आ गए। पूरी खा ली मैंने खाने वाली हूँ। मैंने मीठा कुछ नहीं रखा है सामने, पता नहीं क्या हालत होने वाली है। इस बार अगर नहीं हुआ ना तो मुझे नेक्स्ट बार स्पाइसी फूड बनाना पड़ेगा, लिटरली। इसका रंग क्योंकि ये कॉपर का है तो इसीलिए इसका रंग ऐसा है, आप लोग कुछ और मत समझना। पूरा जो टंग है ना चल रहा है बहुत, मतलब मैं एकदम मिर्ची नहीं खाती हूँ, एकदम नहीं खाती हूँ। वहाँ पे मैंने आधा पूरा खा लिया, आप समझ सकते हो, कुछ फूड के बिना, मतलब रोटी के साथ चावल के साथ फिर भी ठीक है, मैंने सिर्फ कच्चा खा लिया। अब समझ सकते हो मेरी हालत अब बहुत ही बुरी होने वाली है। गला पे बैठ गया है, इससे ज़्यादा खाऊंगी तो तबीयत खराब हो जाएगी। और इसकी जो भी आई है 2-3 आई है, पर लग रहा है आने वाली है, ऐसा फील हो रहा है। सो गाइस नहीं आ रही है और सो सॉरी। एंड मैंने कोशिश बहुत की, अच्छी खासी कोशिश की है। अगर प्लीज़ वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर देना, कोशिश के लिए लाइक कर देना, एंड वीडियो को जितना हो सके शेयर करना, एंड जो लोग नए हो बेल आइकन के साथ सब्सक्राइब करना। फिर मिलते हैं एक नए वीडियो में नए चैलेंज के साथ। तो आज के लिए इतना ही, बाय बाय। बहुत ओके गाइस, बाय बाय।